एक साधारण लड़की को अचानक एक पत्थर से रोशनी मिलती है और उसकी आंखों में आर पार देखने की शक्ति आ जाती है। अब वह किसी भी चीज की असली, नकली और कीमत देख सकती है। बेकार समझे जाने वाले सामान में खजाना ढूंढना गोदाम में बहुत सा सामान कचरा समझकर फेंका जा रहा था, लेकिन उसकी नई शक्ति बताती है कि उनमें से एक पुराना चीनी मिट्टी का बर्तन लगभग 1 लाख का है। असली कीमत जानकर धोखे से बचना। वह बर्तन एक दुकानदार को दिखाती है। दुकानदार उसे आधुनिक नकली बताकर सिर्फ 5000 देने की कोशिश करता है, लेकिन लड़की को पहले से असली कीमत पता है, इसलिए वह मोल भाव करती है। सही समय पर दबाव बनाना। वह कहती है कि अगर सही कीमत नहीं मिली तो वह कहीं और बेच देगी। दुकानदार समझ जाता है कि लड़की को असली कीमत पता है, इसलिए 1 लाख में खरीद लेता है। नए मौके ढूंढना। अब लड़की पत्थरों के बाजार में जाती है। वहाँ लोग कच्चे पत्थर बेच रहे होते हैं।